तो चलिए, दर्शन हो गया फाइनली और अब निकलते हैं। मेरा ये जो वायर है ये हार्ड हो गया ठंड की वजह से, और ऊपर मौसम और ख़राब हो रहा है। जल्दी से अंधेरा होने के पहले नीचे उतरना ज़रूरी है। चलिए चलते हैं। यहाँ से हो रहा है बद्रीनाथ टेम्पल, जय बाबा बद्री विशाल। अभी 3:42 हो चुके हैं, 3:40 समथिंग। यहाँ से 2 घंटे लगेंगे जोशीमठ पहुँचने में। रोड बहुत ख़राब है। अंधेरा होने के पहले चारों पहुँच जाओ। इसका बैटरी भी लो हो रहा है। थैंक यू सर। तो यहाँ वापसी में भी आपको अपना नंबर नोट कराना होता है ताकि उन्हें पता हो कि आप एग्जिट कर गए हैं। बहुत ठंड है, बहुत ठंडी हवा चल रही है। ओह, लेकिन बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा दर्शन करके। और लास्ट विलेज माना मैं। ये देखिए इस तरह से रोड में काम चल रहा है, इसकी वजह से बीच बीच में रुकना पड़ रहा है। दिल्ली 539 किलोमीटर, ऋषिकेश 287, गाजियाबाद 550। ये देखिए हनुमान चट्टी, हनुमान जी का टेम्पल। और यहीं हनुमान जी ने भीम जी को, अभिमान को लज्जित किया था। जैसा कि आप देख सकते हैं कि किसी को कम मत समझो। हाँ, वाह, अच्छा लगा। ये देखिए, तो ये है हनुमान चट्टी। इधर आप जाएंगे ऊपर तो बद्रीनाथ है, ये हनुमान चट्टी है, यहाँ हनुमान जी का है। और यहीं हनुमान जी ने भीम जी को लज्जित किया था। बस चलिए बढ़ते हैं आगे। वो देखिए ऊपर शानदार। ओरे डे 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 डे। हो सर, एंट्री करा। थैंक यू। वहाँ पे आपको जाते वक्त अपना पास दिखाना होता है, ई पास जो आपने बनवाया होगा। अरे यार, ये देखिए इधर आप यहीं से थोड़ा सा आगे से है, आई थिंक फूलों की घाटी, वैली ऑफ फ्लावर, और हेमकुंड साहिब भी जा सकते हैं। हेमकुंड साहिब आई थिंक अब क्लोज हो चुका है, जैसा कि मुझे एक लोकल ने बताया था। आई एम नॉट श्योर, बट आप एक बार कंफर्म कर लीजिएगा। विष्णु प्रयाग वैकुंठ धाम, जैसा कि आप देख सकते हैं 2 रिवर आके मिल रही है। वो ऊपर माउंटेन्स, वाह यार। चलिए रोड तो भी ऐसे ही है, देख सकते हैं आप दूर तक। फुल ऑन एडवेंचर है आज का राइड। ये देखिए किस टाइप से पहाड़ों की कटिंग हुई है। सामने सूर्यास्त। जो लोग यहाँ काम कर रहे हैं और BRO, इन लोग के दिन भर के 24/7 मशक्क़त के बाद हमें यहाँ रोड मिलता है, तो हमें उसकी कद्र होनी चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है। ये देखिए कितना रिस्क लेके ये वहाँ पे हैं।
Man, massive respect. Man, massive respect. Massive respect है इनके लिए. ये हमारे लिए से नेट लगा रहे हैं ताकि पत्थर गिरे तो हमें नुकसान ना हो. जोशीमठ अभी 9 किलोमीटर है और ये पीछे मेरे आप देख सकते हैं ये है विष्णुप्रयाग हाइड्रो. और ये देखिए नज़ारे इधर से इतना शानदार है. रियर कैमरे से दिखाता हूँ आपको. हाँ, मज़ा आ गया. क्या शानदार नज़ारे हैं. ओह, ये देखिए इधर रिवर. बस, अरे बाबा इतनी तेज मत जाओ, वो हिलता है. वो देखिए उधर. ओहो, गुडनेस, ब्यूटीफुल. और देखिए क्या सनसेट कलर्स दिख रहे हैं यार. वाह, आई थिंक आप देख पा रहे हो मैं हेलमेट ऊपर कर रहा हूँ. वहाँ पूरा शानदार दिख रहा है. ऑलमोस्ट पहुँच ही गए जोशीमठ. 7-8 किलोमीटर और है. रोड बनाने में कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है ये आज आपने देखा होगा. मेरा रिस्पेक्ट है उन सभी वर्कर्स को और बीआरओ को. लोग इस कंडीशन में भी रोड बनाते हैं हमारे लिए ताकि वो रूट से कनेक्ट हो सकें और वो हमारे देश की बेहतर सुरक्षा कर सकें बॉर्डर रोड पे. ओहो, सामने देखिए तो सही. गुडनेस, बर्फ से ढका हुआ पूरा पहाड़ है. तो बस इस वीडियो को मैं आई थिंक एक सेकंड पार्ट बनाऊंगा. मैं बहुत सारी चीज़ें थी देखने के लिए आते वक्त. तो चलिए चलते हैं अब. तो पहुंच चुका हूं मैं अपने होटल वापस जोशीमठ. और ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं. मुझे इधर जाना है राइट. और ये जोशीमठ का वन एंड ओनली फ्यूल स्टेशन है, पेट्रोल पंप. ये रहा मेरा गेस्ट हाउस, बलराम गेस्ट हाउस. वो देखिए पीछे पूरा स्नो कवर्ड माउंटेन्स. मैन, वाह वाह. रिवर दौली गंगा, बैरन माउंटेन्स. ओ गुडनेस, ये देखिए नज़ारे.